113 आप गौरी एक्सप्रेस के मुसाफिर ट्रेन के इंतज़ार में। ट्रेन ऑलरेडी काफ़ी लेट हो चुकी है, 15 मिनट, और अभी तक प्लेटफॉर्म पे नहीं लगी। अब उसके बोगियाँ प्लेटफॉर्म की जानब आ रही हैं। 113 आप गौरी एक्सप्रेस की बोगियाँ, और मेरे ख्याल में वो 130 जो 6028 खड़ा है वो रवानगी करेगा 113 आप गौरी एक्सप्रेस के साथ। गौरी एक्सप्रेस की बोगियाँ प्लेटफॉर्म की तरफ आ रही हैं। फैसलाबाद गौरी एक्सप्रेस। उनचास 28 GMCU-15 4928 गौरी एक्सप्रेस की बोगियों को प्लेटफार्म पे लाया, और 130 6028 के साथ ये रवाना होगी 10 मिनटों में। अगले मिलते हैं ब्रेक के बाद।